ये कौन सा? ये हॉट एंड स्पाइसी फैंसी। हॉट एंड स्पाइसी फैंसी। ये जो भी खाएगा बहुत संभल के खा। अंदर गया भाई ग्रिल करते कि नहीं ऐसा ही करता है 20 मिनट जाता है ग्रिल भी है सादा भी है। ग्रिल में 20 मिनट जाता है, सादा जल्दी मिलता है। क्या टोस्ट नहीं है, ग्रिल ही आएगा। हाँ ग्रिल में क्या स्पाइसी मीडियम जो है मीडियम में पेरी पेरी चटपटा ज़्यादा हो गया लगता है। थोड़ा गड़बड़ हो गया लगता है।